वेलकम टू एजुकेशन एपेक्स फॉर ऑल। बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशन एपेक्स फॉर ऑल में। मैं आज आप लोगों के लिए बिहार से रिलेटेड बिहार स्पेशल पार्ट 3 लेकर आया हूं। ऑलरेडी मैंने बिहार स्पेशल पार्ट 1, बिहार स्पेशल पार्ट 2 अपलोड कर रखा है। ओके फ्रेंड्स, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। बिहार राज्य प्रदूषण निवारण बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए 1970, ऑप्शन बी 1972, ऑप्शन सी 1974, ऑप्शन डी 1968। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी 1974। यह जल प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण के लिए हुआ था। इसकी स्थापना बिहार में किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए 1929, ऑप्शन बी 1932, ऑप्शन सी 1945, ऑप्शन डी 1928। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 1929। शाहजानंद सरस्वती जी के द्वारा इसकी स्थापना 1929 में की गई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बिहार सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना जयप्रकाश नारायण ने किस वर्ष की थी? ऑप्शन ए 1934, ऑप्शन बी 1930, ऑप्शन सी 1936, ऑप्शन डी 1932। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए 1934। जयप्रकाश नारायण का जन्म 11 अक्टूबर 1902 को हुआ था और इनका मृत्यु 8 अक्टूबर 1979 को हुआ था। इन्हें 1998 में मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगास्थनीज की कौन सी पुस्तक में राजधानी पाटलिपुत्र के नगर प्रशासन एवं सैन्य प्रशासन की जानकारी मिलती है? ऑप्शन ए इंडिका, ऑप्शन बी रंगभूमि, सी लाइफ डिवाइन, ऑप्शन डी चरक संहिता। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए इंडिका। मेगास्थनीज एक ग्रीक इतिहासकार और विद्वान थे जो सेल्यूकस के राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे, जो 5 साल तक दरबार में राजदूत रहे थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बिहार में होम रूल आंदोलन के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन ए लाला लाजपत राय, ऑप्शन बी मजरूर हक, ऑप्शन सी दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन डी दयानंद सरस्वती। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी मजरूर हक। मजरूर हक का जन्म 22 दिसंबर 1866 को हुआ था और इनकी मृत्यु जनवरी 1930 को हुई थी। 1906 में ये बिहार राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के उपाध्यक्ष चुने गए थे और ये बिहार विद्यापीठ के संस्थापक भी थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बिहार में किस वर्ष प्रथम चीनी मिल लगाई गई थी? चीनी मिल लगाई गई थी। ऑप्शन ए 1912, ऑप्शन बी 1908, ऑप्शन सी 1904, ऑप्शन डी 1902। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी 1904 में बिहार में प्रथम चीनी मिल लगाई गई थी। यह भदौरा में लगाया गया था, भदौरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस व्यक्ति को भारत का राष्ट्र कवि कहा जाता है? राष्ट्र कवि किस व्यक्ति को कहा जाता है? ऑप्शन ए फणीश्वर नाथ रेणु, ऑप्शन बी गोपाल सिंह नेपाली, ऑप्शन सी कालिदास, ऑप्शन डी रामधारी सिंह दिनकर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी रामधारी सिंह दिनकर को राष्ट्र कवि कहा जाता था। इनका जन्म 23 सितंबर 1908 को हुआ था। इनकी मृत्यु 24 अप्रैल 1974 को हुआ था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बिहार में जहानाबाद जल नशा कब हुआ? ऑप्शन ए नवंबर 2005, ऑप्शन बी दिसंबर 2005, ऑप्शन सी मार्च 2005, ऑप्शन डी अप्रैल 2005। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए नवंबर 2005 में जहानाबाद में जल नशा हुआ था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन ए हाजीपुर, ऑप्शन बी भागलपुर, ऑप्शन सी पटना, ऑप्शन डी मुजफ्फरपुर। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए हाजीपुर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बिहार से किस क्षेत्र की ट्रेन नहीं गुजरती है? ऑप्शन ए उत्तर पूर्व रेलवे,
ऑप्शन बी दक्षिण पूर्व रेलवे, ऑप्शन सी पश्चिम रेलवे, ऑप्शन डी मध्य पूर्व रेलवे। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी मध्य पूर्व रेलवे। आशा करता हूँ बिहार से रिलेटेड स्पेशल सीरीज आप लोगों को बहुत ही अच्छा लग रहा होगा। बिहार से रिलेटेड बिहार स्पेशल सीरीज देखने के लिए हमारे चैनल एजुकेशन एपेक्स फॉर ऑल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।